तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ही आपके अपने चैनल सी टेक के अंदर। और मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ कि सैमसंग गैलेक्सी M02 के अंदर भी जो न्यू फ़ोन है उसमें एक प्रॉब्लम आ रही है कि जो साउंड है वो नहीं बज रहा है। जैसे आपकी कोई कॉलिंग आती है तो उसका साउंड नहीं बजता है, आप म्यूज़िक प्ले करते हो फ़ोन में जो उसका भी जो है साउंड नहीं बजता है। तो इस वीडियो में इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाला हूँ, तो बने रहिए हमारे वीडियो के साथ। तो दोस्तों, आपको सबसे पहले अपनी सेटिंग्स ओपन कर लेनी है। मैंने यहाँ पे जो है अपनी सेटिंग्स ओपन कर ली है और इसके बाद आपको जो है साउंड के अंदर जाना है। साउंड के अंदर जाने के बाद आपको यहाँ पे चेक करना है कि कोई सेटिंग्स जो है म्यूट में तो नहीं हो रखी है। यहाँ पे आपको चेक करना है कोई म्यूट की जो रिंगटोन है वो तो सेट नहीं हो रखी है, उसको भी आपको चेक करना है। इसके बाद आपको जो है यहाँ पे क्लिक करना है वॉल्यूम पे, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और आपको यहाँ पे जो भी सेट रखना हो आप यहाँ पे सेट रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो दोस्तों, इसके बाद बैक आना है आपको। बैक आने के बाद जो है नीचे स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ। तो दोस्तों, आपको यहाँ पे सिस्टम साउंड को ओपन करना है। इसके बाद आपको देखना है कि इसमें सब जो है ऑन है कि नहीं है, उसको सबको ऑन कर लेना है आपको। इसके बाद जो है आपको यहाँ बैक आ जाना है आपको यहाँ से, और उसके बाद आपको जो देखना है आपका सॉफ्टवेयर अपडेट है कि नहीं है। सिस्टम सॉफ्टवेयर आपका जो अपडेट होगा तो ये जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। इस फ़ोन में जो सिस्टम सॉफ्टवेयर जो है वो अपडेट नहीं था, इस वजह से ये जो गाने भी नहीं बज रहे थे और जो कॉल आ रही थी उसकी रिंगटोन भी नहीं बज रही थी। दोस्तों, सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद मेरी जो ये प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुकी है। दोस्तों, वीडियो कैसा लगा ज़रूर से बताएं। हमारे चैनल पर नए सब्सक्राइब जरूर से करना, और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर से कर देना। मिलेंगे ऐसे वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।